हेलो दोस्तों, आप सभी दोस्तों का, साथियों का मेरे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं डॉक्टर अम्मार अहमद। आज मैं आपको बताऊंगा जो सर्दियों में और ठंड के टाइम पे ज़ुकाम हो जाता है और काफ़ी तेज़ ज़ुकाम होता है जिसमें बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं। तो आज मैं आपको इसी की कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन्स बताऊंगा जिसके यूज़ से आप अपने कोल्ड ज़ुकाम को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। जो भी दोस्त साथी चैनल में पहली बार ऐड हुए हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरी इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें अपने व्हाट्सएप ग्रुप में। तो दोस्तों साथियों, इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो मेडिसिन है वो है एलियम सीपा 30। एलियम सीपा 30 में छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं और नाक में जलन होती है, मिर्चें ऐसी लगती हैं। उस ज़ुकाम में एलियम सीपा 30 बहुत अच्छा रोल है और बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है जिसके रेगुलर यूज़ से आप अपने ज़ुकाम को जल्द से जल्द ठीक कर सकते हैं। एलियम सीपा 30 चार चार बूंद दिन में 3 बार 1 चम्मच पानी में डाल के आपको यूज़ करनी है। नंबर 2 यानी सेकंड मेडिसिन है जो आपको दो मेडिसिन्स में मिक्स करके बनानी है। नंबर 1 मेडिसिन है उसमें कॉम्बिनेशन में ब्राइनिया 30 और नंबर सेकंड है मर्क सॉल 30। ये दोनों मेडिसिन्स आपको एक ही शीशी में मिक्स कर लेनी है। ब्राइनिया 30 और मर्क सॉल 30 ज़ुकाम ठंड में हो उसमें यूज़ से इन मेडिसिन्स के यूज़ से आप उसको पूरी तरह ठीक कर सकते हैं। ब्रानिया 30 मर्कसॉल 30 बराबर क्वांटिटी में 30 ml की शीशी में आप मिक्स करके बनवा लें। इसको आपको यूज़ करना है 4 4 बूंद दिन में 3 बार। दोनों मेडिसिन्स को 4 ड्रॉप्स 3 टाइम्स अ डे यूज़ करना है। इनके रेगुलर यूज़ से आप कोल्ड में जो आपको ज़ुकाम हो जाता है, छींकें आने लगती हैं, गले में ख़राश हो जाती है, उसको आप पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। तो मेरी इस जानकारी को अगर आप साथियों को, दोस्तों को पसंद आई हो तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरी इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें, फेसबुक अकाउंट में शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। धन्यवाद।